बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, मैं हूं राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। आज की वीडियो है जी कमेंट सेक्शन के सवालात से मुतल्लिक। जो आप दोस्त अहबाब ने कमेंट सेक्शन के अंदर कोई बातें की हैं, कोई मसाइल रखे हैं या कोई जवाबात दिए हैं, उसके ऊपर ये वीडियो कैप्चर करेंगे। तो सबसे पहले हैदर गुल भाई हैं। मैंने कुछ दिन पहले वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने जिक्र किया था कि गब्बन बकरी को एवरमेक्टिन इंजेक्शन जो है, यानी जो जिल्द के कीड़ों का इंजेक्शन है, चिचड़ों का, ये नहीं लगाना चाहिए। यानी ये चुभन वाला इंजेक्शन जो हम लगाते हैं ज़ेरे जिल्द, इससे मोस्टली ये होता है कि बकरियां अबॉर्ट कर जाती हैं। तो हैदर गुल भाई ने ये कहा है कि मेरा एक्सपीरियंस तो ऐसा नहीं रहा। मैंने 2 मरतबा जो है 4 माह प्लस की गब्बन बकरी को इसका इस्तेमाल किया, ऐसा नहीं हुआ। तो मैंने उस दिन भी कहा था कि डॉक्टर हज़रात भी यही कहते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा देखने में आया है कि इसके इस्तेमाल से बकरियां जो हैं वो बच्चे गिरा जाती हैं। तो लिहाजा एहतियात बेहतर है। तो बाकी सूरत हाल जो है मैंने आपके सामने रखी थी कि ऐसा देखने में आया है कि ऐसा हो जाता है। तो जिधर जो है ख़तरा हो, हमें वहाँ से एहतियात कर लेनी चाहिए, तो ये ज़्यादा बेहतर होता है। बाकी अगर आपका दिल मुतमईन है तो इस्तेमाल कर लेने में भी कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि मैंने मेडिकली यानी डॉक्टर्स का जो या वो मेडिसन का जो कह रहे हैं कि साथ उसके मैन्युफैक्चरिंग के साथ जो डिटेल बताई जाती है उसमें इसका कोई नुकसान नहीं है, ये बताया गया है। बहरहाल मैंने एक्सपीरियंस में यही था, इसलिए मैंने एहतियात को ज़रूरी समझा। इसके बाद एक भाई कह रहे हैं कि अगर बकरी जो है वो 150 दिन से 10 या 15 दिन ज़्यादा ले गई हो, यानी गब्बन बकरी है, 5 महीने मुकम्मल करने के बाद 10 से 15 दिन ऊपर ले गई है, डिलीवर नहीं कर रही, तो वो पूछ रहे हैं कि क्या करना चाहिए। जी, हमें अपने तौर पे कुछ भी नहीं करना चाहिए, सिर्फ उसका वेट ही करना चाहिए जब तक कुदरती प्रोसेस जो है वो उसका स्टार्ट नहीं हो जाता। हमने कोई छेड़खानी नहीं करनी है उस वक़्त तक जब तक वो डिलीवरी का प्रोसेस स्टार्ट नहीं हो जाता। हमने अपनी तरफ से किसी किस्म की कोई भी छेड़खानी जानवर के साथ नहीं करनी। नेक्स्ट एक भाई ने पूछा है जी गुली की क्या प्राइस है। अभी रिसेंटली मैंने वीडियो कुछ दिन पहले लगाई थी कि कुर्बानी के बकरों के हवाले से गंदम और गुली का इस्तेमाल। तो गुली की कीमत पूछ रहे हैं। गुली जो है वो परचून के अंदर 5500 के राउंड अबाउट मिल रही है, यानी 5500 रुपये मन, यानी अगर कोई 1-2 मन लेता है। अगर कोई ज़्यादा लेता है तो वो 5000 के राउंड अबाउट में अवेलेबल है। आज से ये मैं कोई हफ़्ता पहले की बात कर रहा हूँ। रीसेंट रेट जो है हो सकता है कोई 200-400 आगे पीछे हो गया हो, यानी 5000 के राउंड अबाउट पे गुली की प्राइस है। इसके बाद ये कमेंट सेक्शन में अक्सर कमेंट किए हैं, गुलाम मुस्तफ़ा भाई हैं, उन्होंने लिखा था कि मैं 166 से 16 चक से हूँ। तो सुफियान भाई, ये आपके लिए कि मैं जो है अक्सर आपके गांव में आता जाता रहता हूँ। सुहेल भाई हैं टीचर जो हैं, यासिन साहब के जो भाई हैं, मैं भी टीचर हूँ। तो उनसे मैंने पूछा था आपका, तो उन्होंने कहा जी मुस्तफ़ा तो 2-3 हैं हमारे गाँव के जो बाहर गए हुए हैं। तो अब ये पता नहीं कौन से मुस्तफ़ा साहब हैं जो ये कमेंट कर रहे हैं। तो बहरहाल जब आप आएंगे तो इंशाल्लाह आपसे मुलाकात भी होगी, क्योंकि आप करीबी हैं, यानी आपका गांव जो है बिल्कुल हमारे करीबी है। तो इसके बाद काशी अलवी के नाम से आईडी है, उन्होंने पूछा है कि आपके पास जो ब्लैक बकरी है जिसको आपने विदाउट सिम्टम ऑफ द हीट यानी ज़बरदस्ती क्रॉस करवाया था, क्या वो कंसीव कर गई है? ये काशी भाई देख लें, ये खड़ी है वो, और ये कह लें कि 100% कन्फर्म हो चुकी है कि ये गब्बन है। तो ये इसकी सूरत हाल है, बल्कि अब ये करीब है, यानी लास्ट मंथ में है, ये हवाना वगैरह इसने बनाना शुरू कर दिया हुआ है। इसके बाद एक भाई ने पूछा है जी छोटे बड़े थन का इलाज। तो ये अक्सर दूध वाली बकरियों में ये मसाइल हैं। ये बकरियां जो हैं जो इस तरह हो जाती हैं, वो थन पूरा करती हैं जब वो तैयार होती हैं, यानी डिलीवर करती हैं, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता दोबारा भी फ़र्क डाल जाती हैं। 80% जानवर दोबारा फ़र्क डाल लेते हैं, जब तैयार होते हैं पूरा कर लेते हैं, बाद में कम कर जाते हैं। तो हम इसके लिए करते यही हैं, तिलों के तेल का इस्तेमाल करते हैं
और फेब्रोफिट DS के नाम से सिरप आता है, उसका इस्तेमाल करवाते हैं जानवर को 20 ml डेली। उससे जो है जानवर ये फ़र्क पूरा कर जाते हैं। इसके बाद बीतल की ब्रीड के ऊपर एक वीडियो मैंने अपलोड की थी, उसके बारे में भाई ने कहा कि नागरा जो है ये सियालकोटी बीतल से निकला है, यानी सियालकोटी बीतल का आपने जिक्र नहीं किया। जी बिल्कुल, ये बीतल की सब चेंज काफ़ी ज़्यादा हैं। तो नागरा बिल्कुल क्रॉस से बना है। जो मेन अमृतसरी का जो कलर था वो ये था, ब्लैक था प्योर, या ये काला डब्बा जो है ये था। उसके बाद क्रॉस करके ये नागरा ब्रीड जो है ये लाई गई है। फिर एक भाई ने छोटे किड्स के अंदर यानी बकरियों के जो बच्चे हैं उनमें लूज़ मोशन का ट्रीटमेंट पूछा कि अगर उनको लूज़ मोशन हो जाए तो फिर क्या करना चाहिए। सबसे बेहतरीन इलाज तो यही है कि आप जो है ट्राइबरसन और एमिवाइकॉम मिक्स करके बॉडी वेट के लिहाज से, अगर बच्चा 1 महीने का है तो उसको 1-1 सीसी मिक्स करके लगा दें, यानी टोटल 2 सीसी हो जाएगा। या फिर आप नो स्कोर या स्कोर एक्स के नाम से सिरप मिलते हैं, वो उस बच्चे को 5 ml पिला दें। उससे जो होता है, यानी अगर 1-1.5 महीने का बच्चा है तो उससे ये होता है कि ये लूज़ मोशन जो है वो ठीक हो जाते हैं। फिर तेल की एक वीडियो थी, उसके बारे में भाई ने पूछा है कि सरसों और तारामीरा के तेल की मिकदार कितनी होनी चाहिए, यानी जब मिक्स करते हैं तो तारामीरा का तेल आधा होना चाहिए जी सरसों के तेल से। यानी अगर आपने 1 kg सरसों का ऑयल लिया है तो फिर ½ kg आप तारामीरा का तेल लेंगे और उनको मिक्स कर लेंगे। आप जिस तरह का मौसम है आपको गर्म करने की भी ज़रूरत नहीं है, कच्चा तेल ही अगर आप दें तो अच्छा रिज़ल्ट मिल जाएगा। ये जिस तरह का ये गर्मी के लो वाले जो महीने हैं, यानी हबस से पहले इनमें आप कच्चा दे सकते हैं, हबस के महीनों में कच्चा ना दें। इसके बाद एक भाई कह रहे हैं जी क्रॉसिंग के 8 या 10 दिन के बाद बकरी ने गंद लगाया है जी पीछे दुम के साथ जो है, तो क्या ये कन्फर्म गब्बन होने की निशानी है? ये इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, ये सारी मिथ बनी हुई है कि इतने दिन के बाद बकरी अट फेंकती है, अट फेंक दे तो वो कन्फर्म गब्बन है। ऐसा कुछ नहीं है, ये कुदरत का काम है जी। हम इसके बारे में जो कह लें कि हतमी राय कोई भी नहीं दे सकते हैं। बकरी ने जो क्रॉसिंग के बाद मवाद फेंकना होता है वो कंसीव करे या ना करे उसने फेंकना ही है, यानी ये कोई कन्फर्म निशानी नहीं है। तो इसलिए जो है आप इस तरह के जो ये मवाद फेंकना, यानी वाइट सा मवाद बकरियां लगाती हैं पीछे, इसके बलबोते के ऊपर ये श्योर करके ना बैठ जाएं कि कन्फर्म हो चुकी है। कन्फर्म जानवर तभी होता है जब उसके वो सारे सिम्टम शो हो जाएं। इतनी जल्दी कन्फर्म नहीं होता कि 2-4 दिन में 8-10 दिन में हमें पता चल जाए कि बकरी कन्फर्म गब्बन है। वो सारे के सारे जो है कह लें कि तुक्के होते हैं, बाद दफ़ा लग भी जाते हैं और बाद दफ़ा नहीं भी लगते। तो ये सवालात थे। बाकी इसके बारे में, इन सवालात के जो जवाब दिए हैं, इनके बारे में किसी के पास कोई और किसी की राय है, कोई और मालूमात है तो वह ज़रूर कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। वीडियो को एंड करते हैं, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।